मेरे साथ इस समय एंट्री लेवल प्रीमियम सेगमेंट की दो मोटरसाइकिलें, एक है स्पीड 400 और दूसरी हार्ले डेविडसन 440X। क्या करने वाला हूँ, सिर्फ आवाज़ सुनाने वाला हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं। पहले सुनिए स्पीड 400 की आवाज़, और ये रहा इसका आइडल। एक्सप्लोर करते हैं। और अब सुनाते हैं आवाज़ 440X की, और ये रही हार्ले डेविडसन की गुड़गुड़ाहट। और अब एक काम करते हैं, आपसे पूछते हैं कि आवाज़ कौन सी अच्छी लगी दोनों मोटरसाइकिलों में। और अगर डिटेल वीडियो कंपैरिजन टेस्ट का इन दोनों मोटरसाइकिलों का देखना चाहते हैं तो अभी के अभी हमारे चैनल पावर राउंड व्यू को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यूट्यूब पर, क्योंकि वहाँ पर इसका वीडियो लाइव होने वाला है। तो चलिए अब आपकी बारी है कमेंट करने की।